अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उस्मान अली और आप देख रहे हैं कूलिंग ऑलराउंडर। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी ज़बरदस्त डिवाइस लेकर आया हूं जो आपकी फ्रिज में से बदबू को ख़त्म कर देगी। अक्सर औक़ात जो खाने पीने की अशिया होती हैं उनमें से बदबू आने लग पड़ती है गैस की, ये उस बदबू को भी ख़त्म कर देगी और जो फ्रिज के अंदर बदबू पैदा करने वाले बैक्टीरियाज होते हैं ये उनको भी ख़त्म करेगी। सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि बदबू पैदा कहाँ से होती है। ऐसे लोग भी मैंने देखे हैं जो पूरा पूरा साल फ्रिज की सफाई नहीं करते हैं जिससे बदबू पैदा होने लग पड़ती है। और इसके अलावा जब फ्रिज में दूध गिर जाता है या कोई खाने पीने की और चीज़ गिर जाती है उसको फौरी तौर पर साफ़ ना किया जाए, या फिर फ्रिज के अंदर सब्ज़ी या फ्रूट कई हफ्तों तक स्टॉक किया जाता है जिसके बाद वो ख़राब होने लगता है तो उससे फिर बदबू पैदा होती है जो आपके खाने पीने की अशिया से भी फिर बदबू आने लग पड़ती है। ये जो डिवाइस है ये इस सारी बदबू को ख़त्म करेगी और इन बैक्टीरियाज को जो बदबू पैदा करने का बायस बनते हैं ये उन बैक्टीरियाज को स्पेशली ख़त्म करेगी। प्यारे दोस्तों, इस डिवाइस को इंस्टॉल करने से पहले आपने अपनी फ्रिज को अच्छे तरीके से धो लेना है और उसके बाद 1 कप आपने सिरका लेना है। किसी भी किस्म का सिरका ले सकते हैं और उसके अंदर आपने 1 चम्मच मीठा सोडा मिक्स करके आपने स्प्रे वाली बोतल में डाल के फ्रिज में स्प्रे करना है आपने, और उसके बाद किसी खुश्क कपड़े से उसको ड्राई कर देना है। अगर आप अपनी फ्रिज को ये डिवाइस लगाने से पहले इस तरीके से धो लेते हैं तो पुरानी स्मेल फौरी तौर पर ख़त्म हो जाएगी और बाकी काम ये डिवाइस करेगी। अगर आप फ्रिज को धोते नहीं हैं तो ये डिवाइस तकरीबन 1 दिन के बाद अपना असर दिखाना शुरू करेगी। दोस्तों, ये नई डिवाइस आपको कहाँ से मिलेगी वो बताने से पहले आपको ये बताता चलूँ कि ये आप डिवाइस अपने घर पर खुद तैयार कर सकते हैं, वो भी बगैर पैसों के। ये ऐसी चीज़ से बनती है जो चीज़ आपके घर में मौजूद होती है। इसमें इस्तेमाल किया गया है दोस्तों कोयला। ये दोस्तों आपको कोयला नज़र आ रहा है, इस डिवाइस में ये कोयले का इस्तेमाल किया गया है। इस पर मैंने पूरी प्रॉपर रिसर्च की है और उसके बाद मुझे पता चला है कि इस डिवाइस के अंदर 99% कोयला इस्तेमाल किया गया है और इसको हाइड्रोलिक मशीन से प्रेस करके इसकी जाली वाली शेप इसको दे दी गई है। ये आपको कैमरे में मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये आपको नज़र आ रहा है, ये जाली नुमा बनाया गया है ताकि इससे हवा क्रॉस हो सके और ये बैक्टीरिया वगैरह को डिटेक्ट कर सके। आप इस डिवाइस को बनाने के लिए किसी भी किस्म का इस तरीके से छोटा सा आपने, ये मैं आपको सैंपल के तौर पर कागज़ से दिखा रहा हूँ, आपने एक ऐसा कपड़ा लेना है जिसके अंदर सुराख हो या जाली नुमा कपड़ा हो। आपने इस तरह कोयलों के छोटे छोटे पीस कर लेने हैं, चंद पीस आपने इसके अंदर रख के आपने इसका मुँह बंद कर देना है। इसके बाद आप इसको फ्रिज के अंदर रख सकते हैं और ये लाइफ टाइम चलेगा, ये लाइफ टाइम इसका असर ख़त्म नहीं होगा। आपको दोस्तों मैं फिर बताता चलूँ, इस पर मैंने प्रॉपर रिसर्च की है और इसके बाद आपको बता रहा हूँ कि इस डिवाइस के अंदर 99% कोयला इस्तेमाल किया गया है। जो पहाड़ी कोयला होता है मार्केट वाला, ये वो वाला कोयला नहीं जो लकड़ी से कोयला हासिल किया जाता है, ये वो वाला कोयला इसमें इस्तेमाल किया गया है। ये आप देख सकते हैं, इस पर मैं हाथ लगाता हूँ, ये मेरे हाथ के साथ कोयला लग गया है और अभी ये मैं इस कोयले के साथ हाथ लगा के आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं दोनों सेम चीज़ें हैं, इसके अंदर कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों, ये सिर्फ सिंपल कोयला है। आपको दोस्तों बताता चलूं कि कोयले के अंदर ऐसी कुदरती गैस पाई जाती है जो फ्रिज में बदबू पैदा करने वाले बैक्टीरिया को मार देती है। जिस तरह मच्छर मार आप लगाते हैं, मोर्टीन वगैरह लगाते हैं, वो मच्छर को डिटेक्ट करके मच्छर को मारती है, इसी तरीके से ये भी काम करती है। इसके अंदर ऐसी स्मेल होती है जो आम इंसान को महसूस तो नहीं होती लेकिन ये बैक्टीरिया को किल करती है, इसके अंदर कुदरती सलाहियत होती है। आपको ये बताता चलूँ कोयले से जो गैस निकलती है वो मज़र सेहत नहीं है, उसका सेहत पर किसी किस्म का असरअंदाज नहीं होता। ये डिवाइस बाद दफ़ा किसी फ्रिज में भी लगी होती थी। अभी मैं आपको एक फ्रिज में से निकाल कर चेक कराता हूँ, ये वाली डिवाइस में आपको दिखाता हूँ कि जिस फ्रिज में जेन्युइन कंपनी लगाया करती थी डिवाइस वो कहाँ पर लगी होती है। उससे पहले आप चेक कर लें कि आपकी फ्रिज में डिवाइस लगी हुई या नहीं लगी हुई। जैसा कि दोस्तों ये मेरे पास एक रेफ्रिजरेटर है, इसमें वो वाली डिवाइस लगी हुई है। आपको मैं दिखाता हूँ कि ये डिवाइस किस जगह पर लगी होती है और इस डिवाइस का नाम क्या है। जो पुराने मॉडल है रेफ्रिजरेटर के जिनका ये स्पीड कंट्रोलर बॉक्स ऊपर वाली छत वाली साइड पे लगा होता है, ये उसमें लगी होती है। जिस फ्रिज में स्पीड कंट्रोल वाला ये जो बॉक्स होता है थर्मोस्टेट कंट्रोलर वो साइड पे लगा होता है, ये उस फ्रिज में नहीं आती। ये पुराने मॉडल में पहले कंपनी लगाया करती थी। इसको भी मैं निकाल कर आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये डिवाइस यहाँ पर लगी हुई है, इसका नाम है रेफ्रिजरेटर डेओडोराइज़र।
ये स्क्रीन के ऊपर आपको इसका नाम नज़र भी आ रहा है। ये इसी तरह किसी आप खुद चेक करें कि आपके घर में जो फ्रिज पड़ा हुआ है उसमें लगी हुई है या नहीं लगी हुई। जिस फ्रिज में नहीं लगी होगी तो 100% उसी फ्रिज में से स्मेल आती है। जिसमें ये लगी होती है उसमें स्मेल नहीं आती। अगर स्मेल आती है और ये डिवाइस नहीं लगी हुई, ये मेरे वाला तरीका इस्तेमाल करके आप इसको घर पर भी तैयार कर सकते हैं और इसके अलावा आप मार्केट से नहीं भी ख़रीद कर ला सकते हैं। इसको मैं वापस अपनी जगह पर लगा देता हूँ। जो आप नहीं लगाएंगे उसको आप डबल टेप की मदद से छत वाली साइड पे या इधर साइड पे किसी भी जगह पे आप लगा सकते हैं। जिस जगह से आप बर्तन वगैरह रखें तो उसके साथ टकराए ना। ये जैसा कि दोस्तों आपको स्क्रीन पर ये डिवाइसेस नज़र आ रही हैं, इनके मुख्तलिफ मॉडल मुख्तलिफ डिज़ाइन हो सकते हैं। ये आपको दराज से भी मिल जाएगी, अली बाबा से भी मिल जाएंगी और इसके अलावा अमेज़ॉन से भी आप इसको बाय कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा तो यही मशवरा कि आप इसको खुद घर पर तैयार करें, कोई ख़र्चा नहीं है, ये घरेलू टोटका है। एक मिनट दोस्तों ठहर जाइए, अगर कोयला आपके पास अवेलेबल नहीं है तो ब्लैक टी जो होती है इस्तेमाल की गई, आप उसको ड्राई करके इस तरह की आप किसी थैली में डालकर उसको भी आप फ्रिज में रख सकते हैं। लेकिन जितना असर ये कोयला करेगा दोस्तों उतना वो ब्लैक टी नहीं करेगी, लेकिन काफ़ी हद तक असर करेगी। कोशिश करें कि आप इसको खुद घर पर ट्राई करें, ये इस पर कोई ख़र्चा भी नहीं आएगा। दोस्तों यूट्यूब पर बहुत से टोटके बताए गए हैं। कोई लोग कह रहे हैं कि लौंग रख लें, कोई कह रहे हैं नींबू रख लें, लेकिन आपको बताता चलूँ ऐसे कोई भी टोटके काम नहीं करते। जहाँ पर कोयला काम करता है वहाँ पर सारे टोटके फेल हैं। ये प्रॉपर रिसर्च करके मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों अगर आज की ये वीडियो मेरी आपको अच्छी लगी है, मेरी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोस आप तक आसानी से पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।